हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अननोन बायोलॉजी। आप हैं मनीष मेवाड़ा के साथ। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से कुछ आपके लिए नया लाया हूँ, तो आपको बहुत ही इंटरेस्टेड लगेगा। तो फ्रेंड्स, जानते हैं कुछ नया, जानते हैं कुछ अलग सा। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है कि खांसी कैसे होती है और उसके त्वरित उपचार। तो हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊंगा आज के वीडियो के अंदर कि एक्चुअली खांसी हमें क्यों होती है और किस कारण, कितने कारण होते हैं खांसी होने के, और वो सारे कारण मैं आपको बताने वाला हूँ। लास्ट तक देखिएगा। और हाँ, उसके त्वरित उपचार भी आपको बताने वाला हूँ। कई बार मुझे बहुत सारी खांसी होती है, तब मैं खुद सर्च करता था इंटरनेट पर एक्चुअली कैसे खांसी मिटाई जाए, इतना त्वरित जल्दी कैसे हमारा आराम दिया जाए हमारे गले को। तो इसीलिए मैंने सोचा कि काफ़ी लोग ये सर्च कर रहे होंगे, इसीलिए मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो लास्ट तक देखिएगा, आपको अच्छा लगेगा। तो वैसे तो खांसी की समस्या सर्दियों में अधिक होती है, लेकिन यह कई अन्य बीमारियों की जड़ भी हो सकती है। अगर खांसी का उपचार समय पर नहीं किया गया तो यह आपको कई बीमारियों दे सकती है। यदि उपचार के बाद भी खांसी जल्दी ठीक न हो तो उसे मामूली बिल्कुल ना समझे। जानिए आयुर्वेद के अनुसार खांसी के ये 5 प्रकार, सावधानियों और उपचार मैं आपको जो बताने वाला हूँ, तो आप ध्यान से समझिएगा। तो आयुर्वेद में भी खांसी के कास रोग भी कहा जाता है। खांसी होने ये पहले रोगी को गले में खरखरापन, खराश, खुजली आदि होती है और गले में कुछ भरा हुआ सा महसूस होता है। कभी कभी मुंह का स्वाद बिगड़ जाता है दोस्तों, और भोजन के प्रति अरुचि हो जाती है, भोजन का भी स्वाद नहीं आता है फ्रेंड्स। तो जानिए खांसी के ये 5 प्रकार कैसे हैं। तो पहला प्रकार की बात करूँ तो वातज खांसी बोलते हैं उसको। तो वात के कारण होने वाली खांसी में कफ सूख जाता है, इसलिए इसमें कफ बहुत कम निकलता है या निकलता ही नहीं है। कफ न निकले पाने के कारण खांसी लगातार और तेजी से जाती है ताकि कफ निकल जाए। इस तरह की खांसी में पेट, पसली, आंतों, छाती, कनपट्टी, गले और सिर में दर्द भी होने लगता है। आपको भी हुआ होगा कभी कभी, राइट। तो ये खांसी का नाम है वातज खांसी। दूसरी खांसी के बारे में बात करूँ, पीतज खांसी बोलते हैं उसको। पित्त के कारण होने वाली खांसी में कफ निकलना है जो कि पीले रंग का कड़वा होता है। वमन द्वारा पीला व कड़वा पित्त निकलना, मुंह से गर्म बकार निकलना, गले, छाती व पेट में जलन होना, मुंह सूखना, मुंह का स्वाद कड़वा रहना, प्यास लगती रहना, शरीर में गर्माहट या जलने का अनुभव होना और खांसी चलना पीतज खांसी के प्रमुख लक्षण है। उसके आगे बात करूँ, तीसरे नंबर की खांसी जिसको बोलते हैं हम कफज खांसी। कफ के कारण होने वाली खांसी में कफ बहुत निकलता है। इसमें जरा सा खांसते ही कफ आसानी से निकल जाता है। कफस खांसी के लक्षणों में गले व मुंह का कफ से बार बार भर जाना, सिर में भारीपन व दर्द होना, शरीर में भारीपन व आलस्य, मुंह का स्वाद खराब होना, भोजन में अरुचि और भूख में कभी के साथ ही गले में खराश व खुजली और खांसने पर बार बार गाढ़ा व चिट्ठा कफ निकलना शामिल है। और लास्ट पर चौथी खांसी के बारे में मैं बात करूँ, शतज खांसी बोलते हैं उसको। तो यह खांसी वात, पित्त, कफ तीनों के कारण से होती है और तीनों से अधिक गंभीर भी। इसकी अधिक लोग विलास, मैथुन करने, भारी भरकम बोझा उठाने, बहुत ज़्यादा चलने, लड़ाई झगड़ा करते रहने और बलपूर्वक किसी वस्तु की गति को रोकने आदि से रुक्ष शरीर वाले व्यक्ति के गले में घाव हो जाते हैं और खांसी हो जाती है। इस तरह की खांसी में पहले सूखी खांसी होती है, फिर रक्त के साथ कफ निकलता है और अंत में मैं लास्ट खांसी की बात कर रहा हूँ, उसको बोलते हैं क्षयज खांसी। आगे हमने बात करी शतज खांसी, ये है क्षयज खांसी। तो यह खांसी शतज खांसी से भी अधिक गंभीर है, तकलीफ देह और हानिकारक होती है। गलत खान पान, बहुत अधिक भोग विलास, घृणा और शौक के कारण शरीर की जठराग्नि मंद हो जाती है और उनके कारण कफ के साथ खांसी हो जाती है। इस तरह की खांसी में शरीर में दर्द, बुखार, गर्माहट होती है और कभी कभी कमजोरी भी हो जाती है फ्रेंड्स। ऐसे में सूखी खांसी चलती है, खांसी के साथ पस और खून के साथ बलगम निकलता है। क्षयज खांसी विशेष तौर से टीबी यानी रोग की प्रारंभिक अवस्था हो सकती है, इसलिए इसे अनदेखा बिल्कुल भी ना करना चाहिए, राइट। तो मैंने सारी आपको खांसी के बारे में बता दिया है, राइट। तो एलोपैथी चिकित्सा के अनुसार खांसी होने के कारण इस प्रकार है। तो एलोपैथी के लिए कैसे कारण है वो भी मैं आपको बता दूं इस वीडियो के अंदर। तो श्वसन तंत्र के कारण भी खांसी हो सकती है,
जो श्वसन नली के ऊपरी भाग में टांसिलाइटिस, लैरिंजाइटिस, ये मैं आपको बता रहा हूँ फिर से, टांसिलाइटिस और लैरिंजाइटिस, फेरेंजाइटिस, यूवुला का लंबा हो जाना आदि से खांसी होती है। तो ये मैंने ये आपको एक कारण बताया। दूसरा कारण मैं आपको बता रहा हूँ, तो फ्रेंड्स दूसरा कारण है श्वसनी में ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस आदि होने से खांसी होती है। और तीसरा कारण है फुफ्फुस के रोग जैसे तपेदिक टीबी, मतलब उसको टीबी कहा जाता है, न्यूमोनिया, ट्रॉपिकल एओसिनोफिलिया आदि से खांसी होती है। और चौथा कारण प्लूरा के रोग, प्लूरिसी, एम्पाइमा आदि रोग होने से खांसी होती है। और फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट बात ये, खांसी गीली और सूखी दो प्रकार की होती है। सूखी खांसी एक्यूट ब्रोंकाइटिस बोलते हैं उसे, फेरेंजाइटिस भी बोलते हैं। प्लूरोसी साइंस का संक्रमण तथा टीबी के शुरुआती चरण के कारण हो सकती है। और गीली खांसी के कारणों में क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकिटिस और फुफ्फुसीय गुहा में कफ हो जाना शामिल है। ये खांसी कभी कभी दुर्गंध युक्त भी हो सकती है। तो सामान्य खांसी कैसी होती है? दिनचर्या और दैनिक आहार में गड़बड़ होने से भी खांसी चलने लगती है, इसे सामान्य खांसी कहते हैं। गले में संक्रमण होने पर, खराश और शौच होने पर खांसी चलने लगती है। खराब तेल से बना व्यंजन खाने, खटाई खाने, चिकन युक्त व्यंजन खाकर, तुरंत ठंडा पानी पीने आदि कारणों से खांसी चलने लगती है। यह सामान्य खांसी उचित परहेज करने और सामान्य सरल चिकित्सा से ठीक हो जाती है। अगर 8-10 दिन तक उचित परहेज और दवा लेने पर भी खांसी ठीक न हो तो उसे गंभीरता से लेते हुए डॉक्टरों से परामर्श लेकर सही उपचार करना चाहिए। तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमें सावधानी कैसे रखनी, क्या सावधानी रखनी। सावधानी नंबर 1 ये है कि खांसी के रोग को कुनकुना गर्म पानी पीना चाहिए और स्नान भी कुनकुने गर्म पानी से करना चाहिए। कफ ज़्यादा से ज़्यादा निकाल जाए इसके लिए जब जब गले में कफ आए तब तब थूकते रहना चाहिए। दूसरा नंबर का मैं आपको बता रहा हूँ सावधानी, तो मीठा, क्षारीय, कड़वा और गर्म पदार्थ का सामान्य सेवन करना चाहिए। मीठे में मिश्री, पुराना गुड़, मूलहट्टी और शहद बहुत अच्छा रहेगा। क्षारीय चीज़ों में यवक्षार, नवसादर और सुहागा। द्रव्यों में सौंठ, पीपल और काली मिर्च तथा गर्म पदार्थों में गर्म पानी, लहसुन, अदरक आदि पदार्थों का सेवन करना लाभकारी होता है। थर्ड नंबर का मैं सुझाव देता हूँ आपको, खांसी होने पर खटाई, चिकनाई, अधिक मिठाई, तेल के तले पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा ठंडी हवा और ठंडी प्रकृति के पदार्थों का सेवन करने पर से परहेज करना चाहिए। मैं आपको घरेलू इलाज भी बताना चाहता हूँ कि आप घर पे इजीली कर सकते हो उसका इलाज। तो सूखी खांसी में 2 कप पानी में आधा चम्मच मूलहट्टी चूर्ण डालकर उबाले। जब पानी आधा कप बचे तब उतार कर ठंडा करके छान ले। इसे सोते समय पीने से 4-5 दिन में अंदर जमा हुआ कफ ढीला होकर निकल जाता है और खांसी में आराम हो जाता है। दूसरा मैं आपको घरेलू एक इलाज बताता हूँ कि गीली खांसी के रोगी गिलोय, पीपल व कंटककारी तीनों को मोटा मोटा कूटकर शीशी में भर ले। 1 गिलास पानी में 3 चम्मच ये चूर्ण डालकर उबाले। जब पानी आधा रह जाए तब उतार कर बिल्कुल ठंडा कर ले और 1-2 चम्मच शहद या मिश्र पीस कर डाल दे। इसे दिन में 2 बार सुबह शाम आराम होने तक पीना चाहिए, राइट। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, आपके लिए लाभदायी है वीडियो। आपको अब पता चला होगा खांसी क्यों होती है और कैसे होती है और उसका इलाज क्या है। तो आप इजीली आपको उसका इलाज कर सकते हैं घर बैठे बैठे। तो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच। आगे मैं आपके लिए अच्छे से वीडियो लाता रहूँगा।